थोड़ा सा दिक्कत है, देखो गाड़ी लैंडिंग करवा दिया सीधे नहर के पास। दिखा तो लैंड। हेलो दोस्तों, आज मैं आया हूँ रीवा मध्य प्रदेश वाटर पार्क में घूमने सावन के मौसम में। और हमारे साथ मेरा भाई भी आया हुआ है। रिवर्स करो। मैं मिश्रा। वापस चल के उधर से बैठ तो चलिए। इधर देखिए बुआ। हेलो। आपको कैसा लग रहा है? थोड़ा सा दिक्कत है, देखो गाड़ी लैंडिंग करवा दिया सीधे नहर के पास। ये है अपनी गाड़ी। नमस्कार दोस्तों, आज का ब्लॉग है रीवा मध्य प्रदेश में एक वाटरफॉल है। वहाँ मैं अपने मम्मी के साथ, अपने नैन ब्रदर के साथ आया हूँ। और जो वाटरफॉल है पूरा मनमोहक है और डरावनी भी है। ये देखिए उसका व्यू। ये देखिए फॉग कैसे बन रहा है।
देखिए बर्ड्स, चारों तरफ देखिए जंगल ही जंगल है। और ये देखिए मम्मी हमारी, मम्मी अरे भैया जान ना दे जाओ, बड़ा फैशन में आया फोटो खींचा। देखो इधर